नमस्कार दोस्तों, अगर आप एक कीबोर्ड लेने का प्लान आउट कर रहे हो, तो मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया कीबोर्ड के बारे में आज बताने वाला हूँ। इस कीबोर्ड को मैं काफ़ी दिनों से यूज़ कर रहा हूँ। ये है कीक्रोन का K2 V2 कीबोर्ड। अगर मैं इसके साउंड की अगर आपको बात बताऊँ, इसका साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छा है दोस्तों। और यहाँ पर मैं इसकी अगर लाइट को आपको बताऊँ करके, तो यहाँ पर देखिए लाइट अलग-अलग तरीके की है इसमें। ये देखो इसमें अराउंड 20-24 तरह के कलर्स हैं। ये देखिए पैटर्न कितना अच्छा है। और सबसे अच्छी चीज़ क्या है कि इस पे जब आप काम करते हो तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है। तो आपकी टाइपिंग एक्सपीरियंस भी काफ़ी अच्छी हो जाती है। और ये आप पाम रेस्ट आप यूज़ कर सकते हो इसके साथ। ये आपको अलग से 400-500 रुपए का ये भी मिल जाता है। तो बहुत ही अच्छा है कीबोर्ड कीक्रोन का K2 V2।